तो यार जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है 5 रुपया। तो पता है आपको, 5 रुपये में आजकल बहुत कुछ मिल जाती है, पुड़िया वगैरह, बिस्किट वगैरह। बिस्किट वो टाइगर बिस्कुट छोटा सा पहले आता था ना, वो टाइगर बिस्कुट, पार्ले जी बिस्कुट छोटा, वो 5 रुपये में मिलता था। और अभी क्या करते हैं, अभी आदमी लोग जाते हैं, अभी लोग खाते हैं सफल, खैनी, गुटका। तो इस 5 रुपये में आपको आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है, जैसे खैनी, गुटका, सफल, बहुत कुछ मिल जाएगा। और सब खा के हम लोग जनता जो है वो कम कर सकते हैं। हमारी जनता भी कम हो जाएंगे, ऊपर से खैनी भी खा के सब मर जाएंगे। तो यार मरने से क्या होगा कि जो देश का जो पॉपुलेशन होगा वो थोड़ा कम हो जाएगा, और इस 5 रुपये की वजह से हमारा भला भी हो जाएगा। तो यार आज के लिए वीडियो इतने करते हैं। ये 5 रुपये में आज कुछ भी खरीद सकते हो यार, जैसा कि गुटखा खैनी खा के मर जाना, और क्या, हमारा देश भी भला हो जाएगा, देश का भी भला हो जाएगा। चलते नेक्स्ट वीडियो में, बाय।